ये आज ही आए हुए हैं यहाँ अपनी जगह पे, नैनीताल से ऊपर पंगोट से आगे आए हुए हैं। ये आज का व्यू है। धूप हो रही है बहुत अच्छी। इस टाइम टेम्परेचर हो रहा है यहाँ पे 16 डिग्री 16 डिग्री टेम्परेचर है। बारिश का मौसम भी हो रहा है। बहुत प्यारा मौसम है।